Hello my dear students and my dear viewers. Welcome to my channel Learn O Mania. मैं हुसैनी सर मेरी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। हमने ITI बच्चों के लिए जो रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग ट्रेड में पढ़ते हैं उनके फर्स्ट ईयर एज वेल एज सेकेंड ईयर के बच्चों के लिए एक चैप्टर स्टार्ट किया है ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग। ये फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर दोनों साल के बच्चों के लिए ये इम्पोर्टेंट चैप्टर है। हमने लास्ट पार्ट में इस चैप्टर को कंप्रेसर तक फिनिश किया था। आज ये चैप्टर का हम दूसरा पार्ट स्टार्ट करते हैं। ये पार्ट स्टार्ट करने से पहले मैं जल्दी से आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है वो बटन दबाकर आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हाँ, साथ में बने बेल आइकन के बटन को भी दबा लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं मेरी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो को देख पाएं। और एक मेरी रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज जब आप मेरे वीडियोस को देखते हैं तो वीडियोस को पूरा देखा कीजिए, तब आपको डिटेल्स समझ में आएगी। और अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा। आपका लाइक बटन दबाना मेरे लिए बहुत जरूरी है। आपकी कोई भी कमेंट्स हैं, आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो यू आर वेलकम टू गिव इन योर कमेंट्स एंड क्वेरीज। मैं जल्द से जल्द आपकी क्वेरीज अटेंड करने की कोशिश करूंगा। सो चलिए आज का पार्ट स्टार्ट करते हैं। आज का पार्ट स्टार्ट करेंगे हम कंडेंसर से। ओके, सबसे पहली चीज, ये जो कंडेंसर है ये मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन साइकिल, चाहे वो एयर कंडीशनिंग सिस्टम हो चाहे रेफ्रिजरेशन सिस्टम हो, एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनिंग सिस्टम का। गाड़ियों में जो कंडेंसर होता है उसका लोकेशन होगा आगे की तरफ रेडिएटर के पास। जो गाड़ी का हुड होता है, हुड के सबसे आगे रेडिएटर होता है। ये रेडिएटर के भी आगे ये कंडेंसर की माउंटिंग होती है। ठीक है, कंडेंसर जो है उसके आगे फैन होगा जो कंडेंसर को ठंडा करने में मदद करेगा। सो लोकेशन होगा जो ये कंडेंसर दिख रहा है, ये कंडेंसर की माउंटिंग कहाँ होती है? हुड में आगे, सबसे आगे, रेडिएटर के भी आगे। सो ये होता है कंडेंसर का लोकेशन। दूसरी चीज, कंडेंसर कौन सी तरह का होता है गाड़ियों में? कंडेंसर जो है वो फिन्स टाइप एयर कूल्ड फोर्स ड्राफ्ट कंडेंसर होगा गाड़ियों में। कंडेंसर की कॉइल्स के ऊपर फिन्स लगी होगी और फैन होगा जिसकी वजह से एयर सर्कुलेशन फास्टर हो, बेटर हो। सो द कंडेंसर इज फिन्स टाइप फोर्स ड्राफ्ट एयर कूल्ड कंडेंसर। चलिए कंडेंसर के बारे में ज्यादा स्टडी करते हैं। ओके, द कंडेंसर इज माउंटेड इन फ्रंट बिफोर द कार रेडिएटर। ठीक है, यहाँ पर ये जो दिख रहा है ये कंडेंसर है और इसकी माउंटिंग जो होगी वो सबसे आगे रेडिएटर के भी आगे माउंटिंग होगी। द कंडेंसर इज फिन्स टाइप एयर कूल्ड कंडेंसर। ठीक है, फिन्स टाइप एयर कूल्ड कंडेंसर होगा जो हवा से ठंडा होगा। अच्छा, कंडेंसर के आगे जो है वो फैन होना जरूरी है। ठीक है, जब गाड़ी रनिंग में होगी तब तो ठीक है, हवा लगते रहेगी, लेकिन जब गाड़ी स्टैंडिंग पोजीशन में होगी, स्टेडी होगी, तो फैन उस वक्त बहुत जरूरी है कंडेंसर को ठंडा करने के लिए। The vapor refrigerant rejects its heat in the condenser to the surrounding air. In other words, the refrigerant is cooled and changes to high pressure, high temperature liquid. जो रेफ्रिजरेंट कंडेंसर में आती है कंप्रेसर से वाया डिस्चार्ज लाइन, जो रेफ्रिजरेंट कंडेंसर में आएगी, कंडेंसर का काम है उस वेपर रेफ्रिजरेंट को कंडेंस करना। वेपर रेफ्रिजरेंट की हीट जो है, लैटेंट हीट एज वेल एज थोड़ी बहुत सेंसिबल हीट, ज्यादातर लैटेंट हीट कंडेंसर में रेफ्रिजरेंट आकर अपनी जो हीट है वो सराउंडिंग को दे देती है। अब सराउंडिंग मतलब एयर, इजंट इट, जो एयर सर्कुलेट हो रही है। कंडेंसर में रेफ्रिजरेंट की जो हीट है वो सराउंडिंग को दे दी जाएगी ताकि वेपर रेफ्रिजरेंट स्लोली कंडेंस होकर लिक्विड रेफ्रिजरेंट में तब्दील हो। सो कंडेंसर में जो रेफ्रिजरेंट आ रही थी वो हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर वेपर स्टेट में होती है। जब कंडेंसर से रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज होती है तो वो हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर लिक्विड स्टेट में डिस्चार्ज होगी। ठीक है, अब कंडेंसर से बाहर निकलकर वो रेफ्रिजरेंट जो है लिक्विड लाइन द्वारा नेक्स्ट कंपोनेंट में आएगी, रिसीवर ड्रायर में।
The liquid refrigerant after being discharged from the condenser travels to the receiver dryer. मैंने अभी आपसे कहा कंडेंसर से रेफ्रिजरेंट जब निकलती है हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट, वो नेक्स्ट कंपोनेंट में आती है रिसीवर ड्रायर के अंदर। अब ये किसी किसी गाड़ियों में रिसीवर ड्रायर होगा, किसी किसी गाड़ियों में ये रिसीवर ड्रायर यहाँ नहीं होता है, सक्शन लाइन में, यहाँ पर सक्शन लाइन में एक्यूमुलेटर होगा। सो गाड़ियों में या हमें लिक्विड लाइन में रिसीवर ड्रायर लगा हुआ मिलेगा या हमें सक्शन लाइन में एक्यूमुलेटर लगा हुआ मिलेगा। ये दोनों चीजें, रिसीवर ड्रायर एंड एक्यूमुलेटर, दोनों चीजें गाड़ियों में एक साथ में आपको लगी हुई नहीं मिलेगी। ठीक है, तो जहां पर एक चीज याद रखिए, जहां पर ये थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व लगा हुआ है या कोई भी तरह का एक्सपेंशन वाल्व लगा हुआ है, थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व या थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व, वहां पर हमें ये लिक्विड रिसीवर लगा हुआ मिलेगा। और जहां पर ओरिफाइस ट्यूब लगी हुई है, मैटरिंग डिवाइस एक्सपेंशन वाल्व के तौर पर जहां पर ओरिफाइस ट्यूब लगी हुई है या जहां पर कैपिलरी ट्यूब लगी हुई है, वहां पर हमें ये रिसीवर ड्रायर नहीं मिलेगा, वहां पर सक्शन लाइन में एक्यूमुलेटर लगा हुआ मिलेगा। सो प्लीज रिमेंबर दिस। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम रिसीवर ड्रायर की। ये देखिए रिसीवर ड्रायर का ये इंटरनल कंस्ट्रक्शन है। सबसे पहले मुझे बताइए रिसीवर ड्रायर गाड़ियों में कौन सी लाइन में कहाँ लगा हुआ मिलेगा। रिसीवर ड्रायर जो है वो कंडेंसर की आउटलेट, ठीक है, जिसको हम लिक्विड लाइन कहते हैं, उसमें लगा हुआ मिलेगा एक्सपेंशन डिवाइस के पहले। सो कंडेंसर और एक्सपेंशन डिवाइस के बीच में ये रिसीवर लिक्विड लाइन में लगा हुआ मिलेगा। अब ये रिसीवर का पूरा नाम है रिसीवर ड्रायर। ये रेफ्रिजरेंट को कंडेंसर से आती हुई लिक्विड रेफ्रिजरेंट को रिसीव भी करेगा और सिर्फ लिक्विड को आगे जाने देगा, पहला काम। दूसरा काम है ये कंडेंसर से आती हुई लिक्विड रेफ्रिजरेंट को ड्राई भी करेगा। ठीक है, ड्राई करना मतलब अगर उसके अंदर कोई मॉइस्चर मौजूद है तो ये मॉइस्चर अपने अंदर ही रख लेगा रिसीवर ड्रायर, और मॉइस्चर के साथ साथ अगर कुछ उसमें कंटामिनेंट्स हैं, अगर उसमें रेफ्रिजरेंट में कोई पोल्यूटेंट है, कंटामिनेंट है, कोई कचरा वगैरह है, ये रिसीवर ड्रायर उस कचरे वगैरह को भी रोकेगा और रेफ्रिजरेंट को प्योर तरीके से प्योर करके आगे एक्सपेंशन डिवाइस तक भेजेगा। अब ये देखिए, ये है ऐसा कुछ रिसीवर ड्रायर। रिसीवर ड्रायर में इस मॉडल में ये देखिए यहाँ पे माउंटिंग ब्रैकेट्स हैं, ये बना हुआ। ठीक है, ये माउंटिंग ब्रैकेट से हम रिसीवर ड्रायर को गाड़ी के हुड में माउंट करेंगे। ठीक है, यहाँ पर ये कनेक्शन है, ये रेफ्रिजरेंट का इनलेट कनेक्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर इनलेट ऑफ रेफ्रिजरेंट, ये तरफ रेफ्रिजरेंट का आउटलेट कनेक्शन है। ये जो इनलेट कनेक्शन है ये कंडेंसर से आता हुआ होज यहाँ पर फिट होगा, और ये जो आउटलेट कनेक्शन है यहाँ से दूसरा होज निकलकर एक्सपेंशन डिवाइस तक जाएगा। सो दिस इज आउटलेट ऑफ लिक्विड रेफ्रिजरेंट। ठीक है, रिसीवर ड्रायर के ऊपर देखिए ये साइड ग्लास लगा हुआ दिख रहा है। ये साइड ग्लास से हम अंदर बहती हुई रेफ्रिजरेंट जो है उसकी स्टेट, उसकी हालत देख सकते हैं। ठीक है, अगर साइड ग्लास में हम बहती हुई लिक्विड रेफ्रिजरेंट को देखेंगे, अगर बहती हुई लिक्विड रेफ्रिजरेंट में हमें अगर साइड ग्लास में बबल्स दिख रहे हैं, काफी ज्यादा बबल्स, तो इसका ये मतलब होगा कि या तो रेफ्रिजरेंट में मॉइस्चर आ चुका है काफी ज्यादा, या दूसरा मतलब ये होता है कि रेफ्रिजरेंट में एयर आ चुकी है। ठीक है, सिस्टम में कहीं ना कहीं लीक होगा, सिस्टम के अंदर रेफ्रिजरेंट के अंदर एयर आ चुकी है। सो साइड ग्लास में हम रेफ्रिजरेंट को देखकर पता कर सकते हैं कि रेफ्रिजरेंट सही है कि नहीं। ठीक है, बबल्स का होना, अगर साइड ग्लास में हमें लिक्विड रेफ्रिजरेंट के साथ साथ अगर बबल्स दिखते हैं तो बबल्स जो है वो दो इंडिकेशन देते हैं, या रेफ्रिजरेंट में मॉइस्चर आ चुका है या रेफ्रिजरेंट के साथ एयर मिक्स हो चुकी है। अच्छा, रिसीवर ड्रायर के अंदर यहाँ पर आप देखिए ये जो है ये डेसिकेंट मटेरियल है जो रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर को निकालेगा। ठीक है, दिस इज द डेसिकेंट मटेरियल, और सबसे अच्छा डेसिकेंट मटेरियल जो है वो होता है सिलिका जेल। ठीक है, सिलिका जेल होगा, या अगर R134A वाली अगर सिस्टम होगी
तो सिलिका जेल की जगह आजकल मॉलिक्यूलर सीव्स भी होती है। ये भी एक तरह का ड्राइंग एजेंट है मॉलिक्यूलर सीव। पहले जो है सिलिका जेल यूज होता था, आजकल मॉलिक्यूलर सीव डाली जाती है रिसीवर ड्रायर के अंदर मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने के लिए रेफ्रिजरेंट में से। इसके अलावा कचरे वगैरह को रोकने के लिए, कंटामिनेंट्स को, पॉल्यूटेंट को रोकने के लिए देखिए यहाँ पर जालियां बनी हुई है। ये मैशेस, ये जालियां जो है ये कचरे वगैरह को रोकने का काम करती है। इसके अलावा रिसीवर ड्रायर के ऊपर ये हाई प्रेशर कट आउट स्विच दिख रहा है आपको। ये हाई प्रेशर कट आउट स्विच जो है वो सेफ्टी के लिए है। अगर बाई चांस हाई साइड में प्रेशर बढ़ता है तो ये हाई प्रेशर कट आउट स्विच जो है वो कंप्रेसर को ऑफ कर सकता है। ठीक है, तो ये एक तरह का सेफ्टी स्विच है, हाई प्रेशर कट आउट स्विच। अगर सिस्टम में हाई साइड का प्रेशर बढ़ा और रिसीवर ड्रायर के अंदर अगर हाई साइड का प्रेशर इंक्रीज होता है तो ये हाई प्रेशर स्विच जो है वो एक हद से प्रेशर बढ़ने के बाद कंप्रेसर को ऑफ कर देगा। हाई प्रेशर कटआउट स्विच के अलावा एक और सेफ्टी स्विच लगा हुआ है, ये वाला यहाँ पर। ठीक है, ये जो है ये एक सेफ्टी के लिए स्विच है जिसको हम सेफ्टी रिलीफ वाल्व भी कहते हैं। ठीक है, ये एक सेफ्टी रिलीफ वाल्व है। ठीक है, सॉरी मैंने स्विच कह दिया, ये स्विच नहीं है, एक तरह का वाल्व है ये। अगर बाई चांस रिसीवर ड्रायर के अंदर हद से ज्यादा प्रेशर बढ़ गया और बाई चांस अगर ये एचपी स्विच खराब हो गया या कुछ प्रॉब्लम हुआ, एचपी स्विच ने कंप्रेसर को बंद नहीं किया और अगर प्रेशर बढ़ता रहा, तब ये जो सेफ्टी रिलीफ वाल्व है ये सेफ्टी रिलीफ वाल्व खुल जाएगा और रिसीवर ड्रायर से अंदर से रेफ्रिजरेंट लीक होना स्टार्ट हो जाएगी। तो हमारा जो है वो एयर कंडीशनिंग सिस्टम सेफ रहेगा, ज्यादा डैमेज नहीं होगा, खाली रेफ्रिजरेंट लीक हो जाएगी। सो ये एडिशनल एक तरह का सेफ्टी रिलीफ वाल्व रखा हुआ है। हाई प्रेशर डेवलप होने के बाद एक्सेस प्रेशर को रिलीव करने के लिए, एक्सेस प्रेशर को सिस्टम से निकालने के लिए, टू कीप द सिस्टम सेफ। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए, रिसीवर ड्रायर इज ओनली यूज्ड इन कार एयर कंडीशनर्स वेयर थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व इज यूज्ड एज मीटरिंग डिवाइस। जहां पर थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व या जहां पर थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व लगा होगा, ठीक है, वहीं पर लिक्विड लाइन में कंडेंसर के बाद ये रिसीवर ड्रायर लगा हुआ मिलेगा। ठीक है, जहां पर मीटरिंग डिवाइस के तौर पे या एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पर जहां पर कैपिलरी ट्यूब या यहाँ पर ओरिफाइस ट्यूब यूज हुई है, वहां पर ये रिसीवर ड्रायर लिक्विड लाइन में नहीं होगा। उन सिस्टम्स में आपको सक्शन लाइन में एक्यूमुलेटर मिलेगा। दूसरी चीज, इन सिस्टम्स वेयर ओरिफाइस ट्यूब इज यूज्ड एज मीटरिंग डिवाइस, एक्यूमुलेटर इज यूज्ड एंड नॉट रिसीवर ड्रायर। ठीक है, ये मैंने आपसे अभी डिस्कस किया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। रिसीवर ड्रायर रिसीव्स लिक्विड रेफ्रिजरेंट फ्रॉम कंडेंसर। ये जो रिसीवर ड्रायर है, इस रिसीवर ड्रायर के मॉडल के हिसाब से ये वाली लाइन जो है, यहाँ पर ये जो होल दिख रहा है ये रेफ्रिजरेंट का इनलेट कनेक्शन है और ये जो होल दिख रहा है ये रेफ्रिजरेंट का आउटलेट कनेक्शन है। ठीक है, रिसीवर ड्रायर कौन सी रेफ्रिजरेंट रिसीव करेगा? कंडेंसर से आती हुई लिक्विड रेफ्रिजरेंट, और यहां से रिसीवर ड्रायर लिक्विड रेफ्रिजरेंट को आगे पास करेगा एक्सपेंशन डिवाइस की तरफ। दूसरी चीज, रिसीवर ड्रायर जो है इट सर्व्स एज स्टोरेज टैंक फॉर रेफ्रिजरेंट। ठीक है, ये जो रिसीवर ड्रायर के अंदर की जगह है एक तरीके से स्टोरेज टैंक का भी काम करेगी लिक्विड रेफ्रिजरेंट को स्टोर करने के लिए। अब जैसे जैसे आगे एक्सपेंशन वाल्व और इवेपोरेटर में जैसे जैसे जितनी जितनी रेफ्रिजरेंट की जरूरत पड़ेगी उतनी ही रेफ्रिजरेंट यहां से लिक्विड रेफ्रिजरेंट निकलकर बाहर जाएगी। सो एक तरह का ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट को स्टोर करने का भी काम करता है। एक्सेस रेफ्रिजरेंट, लिक्विड रेफ्रिजरेंट इसके अंदर स्टोर होती रहेगी, इसकी बॉडी के अंदर। It also has drying agent like silica gel to absorb traces of moisture from the refrigerant. ठीक है, इसके अंदर सिलिका जेल होता है जो रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर को निकालता है।
ठीक है, या सिलिका जेल होगा, या दूसरी चीज मैंने आपसे कही थी मॉलिक्यूलर सीव्स। रिमेंबर दिस नेम, मॉलिक्यूलर सीव्स। मॉलिक्यूलर सीव्स भी हो सकते हैं रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारी एयर कंडीशनिंग सिस्टम, ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रिसीवर के बाद, रिसीवर ड्रायर के बाद एक्सपेंशन डिवाइस, या जिसको हम लोग मीटरिंग डिवाइस कहते हैं। गाड़ियों में बेसिकली 3 तरह की एक्सपेंशन डिवाइस ज्यादातर यूज की जाती है। सबसे पहली है ये वाली थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व, दूसरा है ये वाला थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व। ठीक है, ये दोनों जो चीजें हैं, थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व एज वेल एज थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व, ये सक्शन लाइन के टेम्परेचर पे काम करते हैं। ठीक है, सक्शन लाइन के टेम्परेचर के हिसाब से रेफ्रिजरेंट को इवेपोरेटर में जाने देंगे या जाने से रोकेंगे। ठीक है, और तीसरी जो गाड़ियों में चीज एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पे इस्तेमाल होती है आजकल, वो है ये ओरिफाइस ट्यूब। ठीक है, यहाँ पर रेफ्रिजरेंट का इनलेट आप देख सकते हैं, यहाँ से रेफ्रिजरेंट का इनलेट कनेक्शन लगेगा, ये यहाँ पे ये पूरे स्ट्रेनर लगे हुए हैं, और ये रेफ्रिजरेंट का आउटलेट है। ठीक है, और यहाँ पर ये बीच में जो होता है वहां पर होता है ओरिफाइस। बहुत माइन्यूट सा ओपनिंग होगा ओरिफाइस इस हिस्से में, जहां से रेफ्रिजरेंट गुजरने के बाद, रिस्ट्रिक्शन ऑफर होने के बाद, रुकावट ऑफर होने के बाद, हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट लो प्रेशर लो टेम्परेचर में कन्वर्ट होके आगे बढ़ेगी और इवेपोरेटर में जाएगी। ठीक है, ये तीनों, चाहे वो थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व हो, या चाहे वो थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व हो, चाहे ओरिफाइस ट्यूब हो, या चाहे कैपिलरी ट्यूब सिंपल सी लगी हो, तीनों के अंदर जो मेन चीज होती है वो है अंदर का माइन्यूट ओपनिंग, जिसको हम ओरिफाइस कहते हैं टेक्निकल लैंग्वेज में। ठीक है, रेफ्रिजरेंट जैसे ही ओरिफाइस से निकलेगी, ठीक है, हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर से जब ओरिफाइस से निकलेगी तो लो टेम्परेचर लो प्रेशर में कन्वर्ट होगी, बिकॉज ऑफ रिस्ट्रिक्शन ऑफर्ड टू द फ्लो, बिकॉज ऑफ थ्रोटलिंग इफेक्ट जिसे हम कहते हैं। रेफ्रिजरेंट हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर से लो टेम्परेचर लो प्रेशर में कन्वर्ट हो जाएगी जब ओरिफाइस से गुजरेगी। चलिए एक्सपेंशन डिवाइस के बारे में हम ज्यादा डिस्कस करते हैं। In car air conditioners, different types of expansion devices are used like orifice tube, like thermostatic expansion valve और thermostatic expansion block valve. ठीक है, ये तीनों में से कोई भी इस्तेमाल हो सकता है। आजकल गाड़ियों में ये तीनों में से कोई भी एक इस्तेमाल हुआ मिलेगा। ठीक है, और ये जो है ये तीनों, इसका लोकेशन होगा इवेपोरेटर कॉइल के नजदीक। जो इवेपोरेटर कॉइल होगी बिल्कुल उसके आगे ही लगा होगा ये मीटरिंग डिवाइस, ये एक्सपेंशन डिवाइसेस। ठीक है, तो जो इवेपोरेटर कॉइल की जो असेंबली होती है आगे डैशबोर्ड के पास, उस इवेपोरेटर कॉइल के पास ही ये मीटरिंग डिवाइसेस या एक्सपेंशन डिवाइसेस आपको लगी हुई मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते। एक्सपेंशन डिवाइसेस जो है उनका काम है जितनी जितनी रेफ्रिजरेंट इवेपोरेटर में चाहिए उतनी उतनी रेफ्रिजरेंट ओरिफाइस के थ्रू आगे इवेपोरेटर में जाने देना। ठीक है, जैसे ही इवेपोरेटर में टेम्परेचर आ जाता है, सक्शन लाइन ठंडी हो जाती है, इसके जो अंदर का ओरिफाइस है वो ओरिफाइस क्लोज हो जाएगा और रेफ्रिजरेंट का फ्लो जो है वो बंद हो जाता है। जब रेफ्रिजरेंट का फ्लो यहाँ से बंद हो जाएगा तो जो रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर से डिस्चार्ज हो रही है वो कहाँ जमा होगी? इसके आगे बने हुए रिसीवर ड्रायर में। जो रिसीवर ड्रायर रहता है उसके अंदर रेफ्रिजरेंट जमा होगी। ठीक है, जब इसका ओरिफिस फिर से खुल जाएगा, अगेन रिसीवर ड्रायर से रेफ्रिजरेंट जाने लगेगी। ठीक है, दिस इज द इनलेट कनेक्शन। जो रिसीवर ड्रायर से जो कनेक्शन आएगा वो यहाँ पर इनलेट पर लगेगा, एंड दिस इज द आउटलेट कनेक्शन। यहाँ आउटलेट से रेफ्रिजरेंट इवेपोरेटर कॉइल में जाएगी। नोट देखिए, ये यहाँ पर नोट लिखी हुई है, इन सिस्टम यूजिंग ओरिफाइस ट्यूब एक्यूमुलेटर इज यूज्ड। ये अगेन मैं बार बार कह रहा हूँ, जहां पर ओरिफाइस ट्यूब लगी होगी जिस सिस्टम में एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पर, वहां पर हमें रिसीवर ड्रायर नहीं मिलेगा, वहां पर हमें एक्यूमुलेटर मिलेगा। ठीक है, द रीजन इज, इसका रीजन ये है कि ये ओरिफाइस ट्यूब का जो ओरिफिस है, ठीक है, ये ओरिफिस कभी बंद नहीं होता, ये हमेशा खुला हुआ रहता है। तो आगे जो है स्टोरेज करने की जरूरत ही नहीं है।
रेफ्रिजरेंट का फ्लो कंटिन्यूअस ऑन ही रहेगा, तो ये जो है ओरिफाइस ट्यूब, इसके यहाँ पे जब रेफ्रिजरेंट का फ्लो कंटिन्यूअस ऑन ही रहेगा तो यहाँ पर हमें लिक्विड रिसीवर या रिसीवर ड्रायर लगाने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, तो जहां पर ऐसी ओरिफाइस ट्यूब लगेगी, इसका ये जो इनलेट है उसके आगे हमें रिसीवर ड्रायर लगाने की जरूरत नहीं है, बल्कि ओरिफाइस ट्यूब और इवेपोरेटर के बाद उस सिस्टम में एक्यूमुलेटर का यूज होगा। रिमेंबर दिस। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये दोनों सिस्टम का यहाँ पर कंपैरिजन है। ये वाला पहला डायग्राम है, उसमें यहाँ पर एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पे यहाँ पर बताया गया है थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व, और ये दूसरा सिस्टम है यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर ये ओरिफाइस ट्यूब है। ओरिफाइस ट्यूब के सिस्टम में सक्शन लाइन में ये एक्यूमुलेटर लगा हुआ है, और जहां पर थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व है वहां पर लिक्विड लाइन में ये रिसीवर ड्रायर लगा हुआ है। चलिए गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम की पूरी हम MRC मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन साइकिल समझ लेते हैं। सबसे पहला ये डिस्कस करते हैं। देखिए ये कॉम्प्रेसर से लगी हुई ये रेड कलर की जो लाइन है ये डिस्चार्ज लाइन, और ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये सक्शन लाइन। जो कॉम्प्रेसर रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज करेगा वो डिस्चार्ज होकर रेफ्रिजरेंट हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की वेपर रेफ्रिजरेंट कंडेंसर कॉइल में घूमेगी। कंडेंसर कॉइल में रेफ्रिजरेंट को कंडेंस किया जाएगा, रेफ्रिजरेंट की लैटेंट हीट रिलीज की जाएगी हवा को, और रेफ्रिजरेंट जो है वो लिक्विड बनकर नीचे बैठेगी। ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट नेक्स्ट कंपोनेंट में आएगी, जिसे हम रिसीवर ड्रायर कहते हैं। रिसीवर ड्रायर से जो रेफ्रिजरेंट है वो रेफ्रिजरेंट साफ की जाएगी, रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर निकाला जाएगा, और रेफ्रिजरेंट पूरे तरीके से प्योर होकर लिक्विड लाइन थ्रू आगे बढ़ेगी और एक्सपेंशन डिवाइस में आएगी। एक्सपेंशन डिवाइस में जब ओरिफाइस से रेफ्रिजरेंट पास होगी तो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर लिक्विड से लो टेम्परेचर लो प्रेशर लिक्विड में कन्वर्ट होकर आगे बढ़ेगी। सो एक्सपेंशन डिवाइस में जब रेफ्रिजरेंट आती है तो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर लिक्विड स्टेट में, जब एक्सपेंशन डिवाइस के बाद रेफ्रिजरेंट निकलती है तो लो टेम्परेचर लो प्रेशर लिक्विड शक्ल में। ये लो टेम्परेचर लो प्रेशर की लिक्विड जो एक्सपेंशन डिवाइस से निकली है वो इवेपोरेटर कॉइल में आएगी। ये इवेपोरेटर कॉइल जो है, इनफैक्ट ये पूरी जो ये असेंबली है यहाँ दिख रही है, ये पूरी असेंबली आगे हमें डैशबोर्ड के अंदर मिलेगी। ठीक है, ये पूरी इवेपोरेटर असेंबली में हमें यहाँ पर इवेपोरेटर कॉइल दिख रही है। इवेपोरेटर कॉइल के साथ साथ ये मीटरिंग डिवाइस, ये एक्सपेंशन डिवाइस, और एक चीज फैन सर्कुलेशन के लिए ब्लोवर। ये पूरी वन यूनिट, ये पूरी एक ही कैबिनेट में ये पूरी असेंबली फिट होती है। ठीक है, तो इवेपोरेटर में रेफ्रिजरेंट लिक्विड रेफ्रिजरेंट चिल्ड लिक्विड रेफ्रिजरेंट आई है। ये ब्लोवर जो है वो हमारे सीटिंग एरिया की एयर को सर्कुलेट करेगा। सीटिंग एरिया से ये गर्म हवा लेगा और गर्म हवा को पास करेगा इवेपोरेटर कॉइल के ऊपर। जैसे ही गर्म हवा, जो रेड कलर के एरो हैं ये गर्म हवा का सर्कुलेशन बता रहे हैं, जैसे ही गर्म हवा इस इवेपोरेटर कॉइल से निकलेगी तो इवेपोरेटर कॉइल जो है ठंडी होने की वजह से हवा की सेंसिबल हीट और हवा की लैटेंट हीट इवेपोरेटर कॉइल ले लेगी। आई मीन इवेपोरेटर कॉइल के अंदर जो रेफ्रिजरेंट है वो रेफ्रिजरेंट हीट ले लेगी और हवा जो है वो ठंडी बनकर वापस से सिटिंग एरिया में यहाँ से डिस्चार्ज कर दी जाती है। ठीक है, ये जो ठंडी हवा है फिर से सिटिंग एरिया में आ जाएगी। सो इस तरीके से हवा का सर्कुलेशन होता रहता है सिटिंग एरिया में। ठीक है, इस जगह के अंदर यहाँ से सिटिंग एरिया से गर्म हवा अंदर आएगी और यहाँ से ठंडी बनकर हवा वापस सिटिंग एरिया में दाखिल होगी। अच्छा, जब ये रेफ्रिजरेंट ने हवा को ठंडा किया, हवा की हीट ले लिया, तो लिक्विड रेफ्रिजरेंट खुद जो है वो इवेपोरेट होगी। ठीक है, हवा की गर्मी लेकर रेफ्रिजरेंट खुद इवेपोरेट होगी, रेफ्रिजरेंट वेपराइज होगी, रेफ्रिजरेंट वेपर में चेंज होगी, और ये जो है वेपर हम वापस से सक्शन लाइन से होते हुए अगेन कंप्रेसर के अंदर,
ठीक है। अगेन उस लो टेम्परेचर लो प्रेशर की जो सक्शन लाइन से वेपर आ रही है, कंप्रेसर उसे सक करेगा, अगेन उसे कंप्रेस करके उसे दबा करके हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर वेपर में चेंज करेगा, अगेन वो रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज कर दी जाएगी डिस्चार्ज लाइन से कंडेंसर में। सो इस तरीके से ये पूरी मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन साइकिल चलते रहती है। इस साइकिल को हम वेपर कंप्रेशन साइकिल भी कहते हैं, ठीक है। और यही चीज यहाँ होगी ओरिफाइस ट्यूब वाली सिस्टम में, अगेन द सेम कंप्रेसर, वैसे ही डिस्चार्ज लाइन कंडेंसर में, कंडेंसर के बाद डायरेक्टली जो लिक्विड लाइन है ओरिफाइस ट्यूब में, ओरिफाइस ट्यूब से रेफ्रिजरेंट जो है ओरिफाइस से गुजरते ही हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड लो टेम्परेचर लो प्रेशर में कन्वर्ट होकर इवेपोरेटर में जाएगी। ये जो हिस्सा है ये पूरा इवेपोरेटर कॉइल का कैबिनेट है। अगेन द सेम थिंग, ये कैबिनेट में हमें ओरिफाइस ट्यूब, हमें एयर ब्लोवर और हमें इवेपोरेटर की कॉइल दिख रही है। इवेपोरेटर की कॉइल जो है वो कन्फाइंड स्पेस की हवा को ठंडा करने में मदद करती है और हवा का सर्कुलेशन का काम जो है वो ये ब्लोवर का है, ठीक है। ये ब्लोवर हवा को सर्कुलेट करता रहेगा। अच्छा, कहीं कहीं पर आपको इस कैबिनेट में हीटिंग कॉइल भी लगी हुई मिलेगी, ठीक है। इस कैबिनेट के अंदर आपको हीटिंग कॉइल इवेपोरेटर के आसपास लगी हुई मिलेगी। अगर आपको गर्म हवा सर्कुलेट करनी है, ठंडियों का टाइम है फॉर एग्जांपल, और आपको गर्म हवा सर्कुलेट करनी है, सिटिंग एरिया का तापमान आपको बढ़ाना है, ठीक है। ये दोनों सिस्टम्स में लगी होती है हीटिंग कॉइल, ठीक है। तो आप उस वक्त हीटर को स्टार्ट करेंगे, आप कंप्रेसर को स्टार्ट नहीं करेंगे, आप उस वक्त हीटर को स्टार्ट करेंगे और ब्लोवर को स्टार्ट करेंगे। तो ब्लोवर जो है वो उस वक्त गर्म हवा को सर्कुलेट करने लगेगा जिससे कि कन्फाइंड स्पेस का टेम्परेचर बढ़ेगा। दैट इज विंटर एयर कंडीशनिंग। सो कन्फाइंड स्पेस का टेम्परेचर जब विंटर के टाइम पे बढ़ाना है तो आपको कंप्रेशन साइकिल, वेपर कंप्रेशन साइकिल और कंप्रेसर स्टार्ट नहीं करना, आपको हीटर स्टार्ट करना है और ब्लोवर स्टार्ट करना है। इससे कन्फाइंड स्पेस में गर्म हवा का सर्कुलेशन होगा और कन्फाइंड स्पेस का टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है। अब अगेन यहां पर ओरिफाइस ट्यूब में हम देख लें, इवेपोरेटर के बाद जब रेफ्रिजरेंट निकलती है वेपर रेफ्रिजरेंट, वो वेपर रेफ्रिजरेंट लो टेम्परेचर लो प्रेशर की एक्यूमुलेटर में आएगी, ठीक है। ये एक्यूमुलेटर अपने अंदर रेफ्रिजरेंट को रिसीव करेगा। ये एक्यूमुलेटर के अंदर भी जालियां होती हैं रेफ्रिजरेंट को छानने के लिए। ये एक्यूमुलेटर के अंदर ड्राइंग एजेंट जैसे सिलिका जेल या जैसे मैंने कहा था मॉलिक्यूलर सीव्स, ये एक्यूमुलेटर के अंदर ये ड्राइंग एजेंट भी होंगे जिसे हम डेसिकेंट कहते हैं। रेफ्रिजरेंट यहीं से प्योर होकर कचरा वगैरह निकाल कर और रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर निकाल कर रेफ्रिजरेंट फिर से ये आप देख सकते हैं सक्शन लाइन से कंप्रेसर में रिटर्न हो जाएगी। सो इन शॉर्ट, जहां पर ओरिफाइस ट्यूब या जहां पर कैपिलरी ट्यूब यूज हुई है वहां पर हमें सक्शन लाइन में ये एक्यूमुलेटर लगा हुआ मिलेगा। उस सिस्टम में लिक्विड लाइन में रिसीवर लगा हुआ नहीं मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये स्लाइड में हमने डिटेल में ये थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व या किसी भी तरह का एक्सपेंशन डिवाइस का काम डिस्कस किया है। ये स्लाइड के ऊपर ये कंप्रेसर है, कंप्रेसर से निकलती हुई ये डिस्चार्ज लाइन पहले कंडेंसर में आई, कंडेंसर में रेफ्रिजरेंट को कंडेंस किया जाएगा, आई मीन वेपर रेफ्रिजरेंट अपनी गर्मी हवा को देकर लिक्विड बनेगी। और कौन सी गर्मी, कौन सी हीट, लैटेंट हीट, ज्यादातर लैटेंट हीट निकाली जाती है कंडेंसर में एंड थोड़ी सी सेंसिबल हीट भी निकलती है। सो रेफ्रिजरेंट जो है कंडेंस होकर लिक्विड बनकर वो रेफ्रिजरेंट यहाँ पर रिसीवर ड्रायर में आई है। रिसीवर ड्रायर में रेफ्रिजरेंट जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट है वो नीचे बैठेगी, वजन होने की वजह से लिक्विड नीचे बैठेगा और आने वाली रेफ्रिजरेंट में अगर कुछ वेपर मौजूद है तो वेपर रिसीवर के अंदर ही रोक लिए जाएंगे, ठीक है। वेपर रेफ्रिजरेंट रिसीवर के अंदर ही रोक ली जाती है, सिर्फ लिक्विड रेफ्रिजरेंट आगे बढ़ेगी और लिक्विड लाइन से बाहर निकलेगी।
सो ये जो रिसीवर है, रिसीवर ड्रायर, इसको रिसीवर इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये रेफ्रिजरेंट को रिसीव करता है लिक्विड लाइन से, लिक्विड को आगे जाने देगा और वेपर को अपने अंदर ही रोक लेगा जब तक कि वो वेपर कंडेंस होकर लिक्विड नहीं बनती है। वेपर यहीं पर ट्रैप हो जाएगी। स्लोली स्लोली वेपर जब कंडेंस होके फिर से लिक्विड बनेगी तो आगे अब जा सकती है लिक्विड बनने के बाद। अच्छा, रिसीवर से जब रेफ्रिजरेंट निकलेगी तो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर लिक्विड हालत में निकलेगी। वो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड अब ये एक्सपेंशन डिवाइस में आती है। ये एक्सपेंशन डिवाइस थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व, ये फिगर के हिसाब से इट इज थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व। थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व हो सकता है या थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व हो सकता है या ओरिफाइस ट्यूब हो सकती है या कैपिलरी ट्यूब हो सकती है, कोई भी एक्सपेंशन डिवाइस हो सकती है। मेन चीज है एक्सपेंशन डिवाइस के अंदर का ओरिफाइस। जैसे ही हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट उस ओरिफाइस से निकलेगी तो वो तब्दील हो जाती है लो टेम्परेचर लो प्रेशर में। जैसे ही हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की रेफ्रिजरेंट ओरिफाइस से निकलेगी और अचानक बड़ी जगह में आएगी तो एक इफेक्ट होता है जिसको हम कहते हैं थ्रॉटलिंग इफेक्ट। वो थ्रॉटलिंग इफेक्ट की वजह से प्रेशर एंड टेम्परेचर रेफ्रिजरेंट का दोनों सडनली ड्रॉप होगा। सो ओरिफाइस में एक तरह का थ्रॉटलिंग इफेक्ट, ओरिफाइस से निकलते ही रेफ्रिजरेंट को एक तरह का थ्रॉटलिंग इफेक्ट मिलेगा जिससे रेफ्रिजरेंट हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर लिक्विड से लो टेम्परेचर लो प्रेशर लिक्विड में कन्वर्ट होकर आगे बढ़ेगी और इवेपोरेटर में यहां पर आएगी। ये इवेपोरेटर में रेफ्रिजरेंट कन्फाइंड स्पेस की हीट लेगी। रेफ्रिजरेंट पर असर ये होगा कि हीट की वजह से रेफ्रिजरेंट वेपराइज हो जाएगी और कन्फाइंड स्पेस पर असर ये होगा कि कन्फाइंड स्पेस की हीट कम हो जाएगी जिससे कन्फाइंड स्पेस ठंडा होगा। और ये जो फिर से वेपर रेफ्रिजरेंट है ये अगेन सक्शन लाइन द्वारा कंप्रेसर में, ठीक है। सो दिस इज द सक्शन लाइन जिसके जरिए वेपर रेफ्रिजरेंट फिर से कंप्रेसर सक कर लेगा, उसे चेंज करेगा हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर में कंप्रेस करके एंड अगेन यहाँ से रेफ्रिजरेंट को डिस्चार्ज कर देगा डिस्चार्ज लाइन द्वारा। सो ये साइकिल चलते रहेगी और हमें कूलिंग मिलेगी जब तक हम ये कंप्रेसर को ऑन रखेंगे। आई मीन जब तक हम एयर कंडीशनिंग सिस्टम को ऑन रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। गाड़ी की एयर कंडीशनिंग सिस्टम का नेक्स्ट कंपोनेंट है इवेपोरेटर। अब सबसे पहले इवेपोरेटर का हम लोकेशन समझ लेते हैं। सपोजिंग ये गाड़ी का आगे का हुड है, सबसे आगे यहाँ पर कंडेंसर होगा, दिस इज रेडिएटर। रेडिएटर के भी आगे ये कंडेंसर कॉइल होगी, ठीक है। यहाँ पर ये कंप्रेसर आप देख सकते हैं, दिस इज इंजन, गाड़ी का इंजन है। ये इंजन के पास ही लगा हुआ ये कंप्रेसर जो बेल्ट द्वारा चलता है। यहाँ पर ये पीछे लगी हुई इवेपोरेटर की कॉइल, इवेपोरेटर की कॉइल जो है वो गाड़ी का जो अंदर की तरफ डैशबोर्ड होता है वो डैशबोर्ड के अंदर ये इवेपोरेटर की कॉइल छुपी रहती है। और इवेपोरेटर की जो कॉइल असेंबली है ये असेंबली बॉक्स में ही हमें एयर ब्लोवर भी मिलेगा एयर सर्कुलेशन के लिए, और यहीं पर आसपास में इवेपोरेटर कॉइल के पहले एक्सपेंशन डिवाइस भी होगी। सो दिस इज द लोकेशन। अगर गाड़ियों में आपको इवेपोरेटर कॉइल ढूंढनी है तो आप आगे का हुड नहीं खोलेंगे, आप हुड के पास नहीं ढूंढेंगे इवेपोरेटर को, इवेपोरेटर होगा डैशबोर्ड के पास, रिमेंबर दिस। चलिए आगे बढ़ते हैं, इवेपोरेटर के बारे में डिटेल स्टडी करेंगे। इन कार एयर कंडीशनर फिन्स टाइप इवेपोरेटर इज यूज। ये जो इवेपोरेटर होगा यहाँ पर डैशबोर्ड के पास, देखिए ये है इवेपोरेटर की कॉइल। ये जो इवेपोरेटर होगा ये भी फिन्स टाइप इवेपोरेटर होगा कंडेंसर की तरह, लेकिन इवेपोरेटर की जो फिन्स होगी वो कंडेंसर के मुकाबले बहुत पास में होगी, ठीक है। इवेपोरेटर की इनलेट जो है उसके जस्ट इनलेट पर ही एक्सपेंशन डिवाइस लगी रहती है। Second point, the evaporator along with blower is mounted near the dashboard of the car. ये मैंने आपको बार बार रिपीट किया, जो evaporator है और जो blower है, ये evaporator coil और blower assembly पूरी की पूरी जो है वो आगे डैशबोर्ड के पास माउंट रहती है, डैशबोर्ड के अंदर छुपी हुई रहती है। The evaporator and the blower with fan motor is made into one unit, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पर ये पूरी इवेपोरेटर की यूनिट है। ये इवेपोरेटर की यूनिट के अंदर इवेपोरेटर कॉइल होगी और एयर सर्कुलेशन के लिए ब्लोअर होगा, ठीक है। और एक चीज, एक्सपेंशन डिवाइस। एक्सपेंशन डिवाइस या तो ये यूनिट के अंदर होगी या ये यूनिट के जस्ट बाहर, आप देख सकते हैं ये यूनिट के पहले ये एक्सपेंशन डिवाइस यहाँ लगी हुई है। सो इवेपोरेटर की यूनिट के अंदर ही एक्सपेंशन डिवाइस या लगी हुई होगी या यूनिट के जस्ट बाहर एक्सपेंशन डिवाइस लगी हुई हो सकती है, जैसे इस डायग्राम में है। The evaporator receives low pressure, low temperature liquid refrigerant from the expansion device. ये जो एक्सपेंशन डिवाइस है इस डायग्राम के हिसाब से ओरिफाइस ट्यूब है एक्सपेंशन डिवाइस के लिए। एक्सपेंशन डिवाइस से लो टेम्परेचर लो प्रेशर की लिक्विड इवेपोरेटर में जाएगी। ये आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ लिखा हुआ है दिस इज इवेपोरेटर कॉइल। जब इवेपोरेटर में लिक्विड रेफ्रिजरेंट सर्कुलेट होगी तो लिक्विड रेफ्रिजरेंट हवा को ठंडा करेगी। हवा की गर्मी लिक्विड रेफ्रिजरेंट को लगेगी और हवा जो है वो ठंडी बनकर कन्फाइंड स्पेस में सिटिंग एरिया में दाखिल होगी, ठीक है। जो हवा सिटिंग एरिया से आ रही थी, सपोजिंग वो 30 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। सिटिंग एरिया से यहाँ से ये जो ब्लोवर है, ठीक है, ये हवा को सक करेगा। सपोजिंग जो सक कर रहा है वो 30 डिग्रीज है, तो जब हवा यहाँ से गुजरेगी फिर से निकलेगी ठंडी हवा बनकर, ठीक है, उसका तापमान तकरीबन 20 से 25 डिग्री सेल्सियस कम हो जाएगा, ठीक है। तो जो आ रही थी हवा से सपोजिंग वो 30 डिग्री सेल्सियस पर थी, जब इवेपोरेटर कैबिनेट से हवा डिस्चार्ज होगी ठंडी हवा, तो उसका टेम्परेचर हो जाएगा तकरीबन 5 डिग्री सेल्सियस के आसपास। सो जो इनलेट है और जो आउटलेट है उसमें कम से कम हवा का टेम्परेचर फर्क पड़ता है 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। कम से कम 20 डिग्री सेल्सियस फर्क पड़ना चाहिए हवा के इनलेट और हवा के आउटलेट में। अब जैसे जैसे कूलिंग बढ़ते जाएगी तो ये जो फर्क है 20 डिग्री का ये कम होते जाएगा, लेकिन इनिशियली इट इज अराउंड 20 डिग्री सेल्सियस, कम से कम 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास हवा का टेम्परेचर डिफरेंस होता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट इवेपोरेटर के बाद है एक्यूमुलेटर। देखिए ये कुछ इस तरीके से एक्यूमुलेटर दिखता है। ये एक्यूमुलेटर इवेपोरेटर की जो आउटलेट है, सक्शन लाइन जिसे कहते हैं, ये सक्शन लाइन के ऊपर लगा हुआ मिलेगा, ठीक है। ये क्लोज सिलिंड्रिकल शेप में होता है। इसके ऊपर रेफ्रिजरेंट के लिए इनलेट आउटलेट दे रखी है। सी यहाँ पर हमें ये पूरा इनसाइड व्यू मिल रहा है, ये डायग्राम में एक्यूमुलेटर का। यहाँ से रेफ्रिजरेंट का इनलेट है, मतलब ये जो कनेक्शन है ये इवेपोरेटर के साथ वाया होज फिट होगा। यहाँ पर रेफ्रिजरेंट का इनलेट है जो इवेपोरेटर से रेफ्रिजरेंट आ रही है, और ये रेफ्रिजरेंट का आउटलेट है। यहाँ पर सक्शन लाइन हमें फिट करनी पड़ेगी। ये आउटलेट से जो रेफ्रिजरेंट है वो अब जाएगी सीधी कंप्रेसर में, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक रिलीफ वाल्व आप देख सकते हैं, रिलीफ वाल्व लगा हुआ। अगर इन केस एक्यूमुलेटर के अंदर ज्यादा रेफ्रिजरेंट जमा हो गई, कोई भी रीजन की वजह से आगे रेफ्रिजरेंट नहीं जा रही है, ज्यादा रेफ्रिजरेंट अगर इसके अंदर जमा हो गई तो ये रिलीफ वाल्व यहाँ से खुल जाएगा और ज्यादा रेफ्रिजरेंट जो है उसका प्रेशर यहाँ से रिलीज हो जाएगा, रेफ्रिजरेंट लीक हो जाएगी रिलीफ वाल्व से। सो इसीलिए इसको सेफ्टी रिलीफ वाल्व भी कहते हैं। क्या आपको याद है एक दूसरी जगह थी जहां पर ऐसा ही सेफ्टी रिलीफ वाल्व लगा था, रिसीवर ड्रायर, इजंट इट? तो जो सिस्टम में रिसीवर ड्रायर होगा, रिसीवर ड्रायर के ऊपर सेफ्टी रिलीफ वाल्व होगा। जो सिस्टम में एक्यूमुलेटर लगा हुआ है, एक्यूमुलेटर के ऊपर सेफ्टी रिलीफ वाल्व लगा होगा। इसके अलावा एक और चीज लगी हो सकती है। देखिए यहाँ पर ये एक सेफ्टी रिलीफ वाल्व है और ये जो दूसरा कनेक्शन है, ये दूसरा कनेक्शन यहाँ पर एलपी कटआउट स्विच लगाने के लिए है, ठीक है। ये दूसरे कनेक्शन पर एलपी कटआउट स्विच लगेगा। अगर बाय चांस लो साइड का प्रेशर ड्रॉप हुआ, अगर लो साइड का जो प्रेशर है वो सेट प्रेशर से, कंपनी सेट प्रेशर से अगर ड्रॉप होता है, तो ये जो एलपी स्विच है वो लो प्रेशर को सेंस करेगा
और लो प्रेशर कम होने पर, सेट वैल्यू से कम होने पर लो साइड का प्रेशर, ये एलपी स्विच सीधा कंप्रेसर को ऑफ कर देगा। ठीक है, तो ये काम है एलपी स्विच का। सो एक्यूमुलेटर के ऊपर रेफ्रिजरेंट का इनलेट कनेक्शन, रेफ्रिजरेंट का आउटलेट कनेक्शन, इनलेट एंड आउटलेट के अलावा रिलीफ वाल्व, सेफ्टी रिलीफ वाल्व, और एक चीज बताई मैंने एलपी कट आउट स्विच कनेक्शन। इतनी चीजें एक्यूमुलेटर पे आपको मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्यूमुलेटर का लोकेशन देख लें। एक्यूमुलेटर जो है इस डायग्राम में देखिए, ये एक्यूमुलेटर है। एक्यूमुलेटर का लोकेशन है इवेपोरेटर की आउटलेट पर। इवेपोरेटर की आउटलेट पर एक्यूमुलेटर आपको कनेक्ट करना है, और एक्यूमुलेटर की जो आउटलेट है वो सक्शन लाइन बनकर सीधी कंप्रेसर की तरफ। ये है एक्यूमुलेटर का लोकेशन। गाड़ी में एक्यूमुलेटर आपको कहाँ ट्रेस आउट करना है, जब आप हुड खोलेंगे गाड़ी का, आगे का हुड, तो आपको ये इवेपोरेटर की आउटलेट जो सक्शन लाइन आ रही है, वो सक्शन लाइन में कहीं ना कहीं एक्यूमुलेटर क्लैंप हुआ मिलेगा। ठीक है, इसे गाड़ी की बॉडी के साथ क्लैंप करना होता है। ये आपको गाड़ी की बॉडी के साथ क्लैंप किया हुआ सिलिंड्रिकल फॉर्म में एक्यूमुलेटर मिलेगा। एक्यूमुलेटर जो है, इवेपोरेटर से जो रेफ्रिजरेंट आएगी वो रेफ्रिजरेंट एक्यूमुलेटर में पहले जमा होगी। ठीक है, इवेपोरेटर से जो रेफ्रिजरेंट आ रही है वो लो टेम्परेचर लो प्रेशर वेपर हालत में होगी, इज़न्ट इट? ये वेपर एक्यूमुलेटर में आएगी और ये वेपर आगे सक्शन लाइन द्वारा कंप्रेसर में भेज दी जाएगी। अगर इवेपोरेटर से कोई लिक्विड रेफ्रिजरेंट, इवेपोरेटर की कॉइल सपोजिंग काफी ज्यादा ठंडी हो चुकी है, इवेपोरेटर की कॉइल पे इतना लोड बाकी नहीं है, तो उस वक्त इस हालत में इवेपोरेटर से लिक्विड, वेपर के साथ लिक्विड भी निकलना स्टार्ट हो जाती है। तो एक्यूमुलेटर में जब रेफ्रिजरेंट आएगी उसके अंदर अगर कोई लिक्विड मौजूद है तो एक्यूमुलेटर अपने अंदर लिक्विड को रोक लेगा, सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को आगे जाने देता है। इसीलिए एक्यूमुलेटर की आउटलेट ऊपर से निकाली जाती है ताकि सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट निकले और लिक्विड नीचे बैठ जाए। ठीक है, तो एक्यूमुलेटर का काम, पहला काम ये होगा कि इवेपोरेटर से आती हुई रेफ्रिजरेंट में से ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट को ट्रैप कर लेता है और सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को आगे कंप्रेसर में भेजता है। पहला काम। एक्यूमुलेटर का दूसरा काम है रेफ्रिजरेंट को छानना, रेफ्रिजरेंट को साफ करना, रेफ्रिजरेंट में से कंटामिनेंट्स, डस्ट पार्टिकल्स, कार्बन पार्टिकल्स वगैरह को रोकना। एक्यूमुलेटर का तीसरा काम है बहती हुई रेफ्रिजरेंट में से मॉइस्चर को निकालना। ये इसके अंदर डेसिकेंट होता है जिसमें से ये मॉइस्चर को भी एब्जॉर्ब कर सकता है, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा। इसके अलावा एक्यूमुलेटर ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। एक्यूमुलेटर का मेन इंपॉर्टेंट रोल है, इसने कंप्रेसर में सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को जाने दिया। देखिए ये जो कंप्रेसर है हमारी फील्ड के, ये सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करने के लिए बने हुए हैं। इस कंप्रेसर में लिक्विड रेफ्रिजरेंट नहीं जानी चाहिए। अगर ये कंप्रेसर में लिक्विड रेफ्रिजरेंट गई और अगर ये कंप्रेसर ने लिक्विड रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करना स्टार्ट किया तो हो सकता है कंप्रेसर की वाल्व रीड्स, सक्शन वाल्व, डिस्चार्ज वाल्व, कंप्रेसर की वाल्व रीड्स खराब हो सकती है, कंप्रेसर के पिस्टन वगैरह की असेंबली भी डैमेज हो सकती है। सो सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में जानी चाहिए और यही काम करता है एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर आती हुई रेफ्रिजरेंट में से लिक्विड को ट्रैप कर लेगा और सिर्फ वेपर रेफ्रिजरेंट को जाने देगा कंप्रेसर की तरफ। तो एक तरीके से ये कंप्रेसर को सेफ भी रखता है एक्यूमुलेटर। इस एक्यूमुलेटर से रेफ्रिजरेंट निकलने के बाद, वेपर रेफ्रिजरेंट निकलने के बाद सक्शन लाइन से वेपर रेफ्रिजरेंट फिर से ये कंप्रेसर सक कर लेगा। फिर से ये कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करके हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की वेपर रेफ्रिजरेंट में चेंज करेगा और ये रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज लाइन से फिर से कंडेंसर में भेज दी जाएगी। तो इस तरीके से ये पूरी साइकिल फिर से रिपीट होते रहेगी जब तक हम कंप्रेसर को ऑन रखेंगे, जब तक हम कंप्रेसर को सप्लाई देकर कंप्रेसर को ऑन रखते हैं। ठीक है, तब तक कंटिन्यूअसली ये साइकिल रन करते रहेगी और कंटिन्यूअसली हमें इवेपोरेटर में कूलिंग मिलते रहेगी। सो ये तरीका है एक ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनर वर्क करने का। हमने
ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनर में अलग अलग कंपोनेंट्स देखे, कैसे दिखते हैं, कैसे लगते हैं और कहाँ कहाँ लगते हैं, उनका काम क्या है, ये सब ये 2 पार्ट्स में स्टडी किया है, पार्ट फर्स्ट एंड पार्ट सेकंड। आज का सेकंड पार्ट ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग का हम यहीं पर फिनिश करते हैं। मैं जल्द ही पार्ट थर्ड लेकर आपके सामने हाजिर रहूंगा। पार्ट 3 में हम दूसरे जो ऑपरेटिंग कंट्रोल्स हैं ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग में, ठीक है, दूसरे ऑपरेटिंग कंट्रोल्स जैसे इलेक्ट्रिकल कंट्रोल्स, ठीक है, जैसे दूसरे मैकेनिकल कंट्रोल्स जो हैं, उसके बारे में हम थर्ड पार्ट में डिस्कस करेंगे। सो मैं जल्द ही हाजिर रहूंगा थर्ड पार्ट लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। गुड बाय माय स्टूडेंट्स एंड थैंक यू ऑल पीपल वेरी मच।